वैसे में दोस्तों आपने रानी मुखर्जी की हिचकी फिल्म जरूर देखी होगी। जैसे माई रानी मुखर्जी दीदी को काफ़ी ज़्यादा हिचकी का सामना करना पड़ा। उन्हें इतनी हिचकी आई कि हर जगह प्लेस पे जाओ तो उन्हें हिचकी आती रहती थी। लेकिन उनकी तो अलग परेशानी आती, हमें क्या करने है ना। तो चलो शुरुआत करते हैं कि हिचकी आती ही क्यों है। क्योंकि हिचकी आने की कई वजह हो सकती हैं। कुछ शारीरिक होती है तो कुछ मानसिक। ऐसा इसलिए होता है कि तंत्रिका में आई दिक्कत दिमाग और डायफ्राम से जुड़ी होती हैं। बहुत ज़्यादा नर्वस या उत्साहित होने से भी, कार्बोनेटेड ड्रिंक या बहुत अधिक शराब पीने से भी हिचकी आ सकती है। तनाव, तापमान में अचानक बदलाव या फिर कैंडी च्युइंगम चबाने से भी हिचकी आ सकती है। या हमारे मुंह में अचानक ही हवा भर जाती है जिसके कारण हमें हिचकी आ जाती है। कुछ और इंटरेस्टिंग फैक्ट देखने के चैनल सब्सक्राइब जरूर करने में दोस्त।